विद कफ के बारे में इंफॉर्मेशन देता हूं। दोस्तों, ये गले में जलन या फिर गले में एक खराश के साथ कफ की अलामत जो है ना पेशेंट को देखने को मिलती है। दोस्तों, ये एक आम सा इश्यू होता है जो कि आमतौर पर किसी फ्लू की वजह से या फिर किसी एलर्जन की वजह से या फिर वायरल इन्फेक्शन की वजह से या फिर दोस्तों खुश्क हवा की वजह से दोस्तों देखने को मिलता है। इन दोस्तों ये सिचुएशन आमतौर पर गले की जो झिल्ली होती है, जो म्यूकस मेम्ब्रेन होती है, उसमें इन्फ्लामेशन या फिर उसमें खराश की वजह से पेशेंट को ये अलामत जो है ना वो देखने को मिलती है। इन दोस्तों अगर किसी इंसान के गले में जो म्यूकस मेम्ब्रेन होती है उसमें इन्फ्लामेशन हो जाए, उसमें इन्फेक्शन हो जाए, तो उसकी वजह से पेशेंट को एक खराश की सिम्टम देखने को मिलता है, एक जलन जो है ना वो देखने को मिलती है और इसके साथ पेशेंट को जो अपर एयरवेज है उसमें इन्फ्लामेशन हो जाती है और इसकी वजह से पेशेंट को एक छोटी सी कफ जो है ना वो देखने को मिलती है। तो इस सिचुएशन को थ्रॉट इरिटेशन विद कफ कहते हैं। तो इसमें सबसे पहली मोस्ट इंपोर्टेंट होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है, वो है बेलाडोना। दोस्तों, बेलाडोना ऐसे केस में बहुत अच्छा वर्क करती है जब पेशेंट को रात के वक्त ये कफ की ज्यादती देखने को मिलती हो और उसमें एक हल्का फोड़े जैसा दर्द जो ना वो देखने को मिलता है, तो ऐसे केस में होम्योपैथिक मेडिसिन बेलाडोना बहुत अच्छा वर्क करती है। इसके बाद नेक्स्ट होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है, वो है लेक्सिस। लेक्सिस ऐसे केस में बहुत अच्छा वर्क करती है जब पेशेंट को क्रोनिक जो है ना वो गदूदों में इन्फ्लामेशन हो, जो उसके लिम्फेटिक ग्लैंड है उसमें इन्फ्लामेशन हो गई हो और वो पेशेंट लंबे अरसे से जो गदूद हो उसमें स्वेलिंग देखने को मिलती हो और इसकी वजह से पेशेंट को एक हल्का सा फीवर जो ना उसकी कफिया देखने को मिलती हो और उसके साथ पेशेंट को एक कफ का सिम्टम देखने को मिलता हो, तो ऐसे केस में होम्योपैथिक मेडिसिन लेक्सिस बहुत अच्छा वर्क करती है।